الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک تنہا رازق اور ہم سب کی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا اس دنیا میں بندگی کرنے کا سلیقہ سکھلایا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا راستہ ہم اور آپ کو نصیب فرمایا درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے ہم اور آپ کو خیر کی ہر بات سکھائی شر اور نقصان کی ہر بات سے آگاہ فرمایا جنہوں نے اس دین پر خود عمل کر کے مثالی نمونہ بن کر اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات کی کما حقہ ترجمانی فرمائی ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالی کے دین کے احکام کی تفصیل بیان فرمائی اور ہم اور آپ کے لیے اس دنیا کی بہتری اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا راستہ واضح فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ، ہم اور آپ اس دنیا میں بہت ساری نعمتوں سے مالا مال ہوتے ہیں۔ ہماری زندگی اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں میں ڈوبی ہوئی ہے۔ ہر طرح کی نعمتیں اللہ تعالی نے ہم اور آپ کو عطا فرمائی ہیں۔ ہم ان نعمتوں کو جانتے ہیں، پہچانتے ہیں
और इन नेमतों को इस्तेमाल भी करते हैं, और इन नेमतों को इस्तेमाल करते हुए इसका जो फायदा हमें मिलता है, कभी लज्जत की शक्ल में, कभी आराम की शक्ल में, कभी दुनिया के मुख्तलिफ फवाइद की शक्ल में, हम और आपको नेमतों के फायदे मिलते हैं। इसीलिए उन नेमतों की कदर भी हमारे पास है और उन नेमतों के हासिल करने के लिए हम और आप कोशिश भी करते हैं। हमें पता है अल्लाह ताला ने यहां खाने पीने की बहुत सारी चीजें अच्छी अल्लाह ताला ने रखी हैं, जिनमें जायका है, जिनमें इंसान को कुव्वत मिलती है, जिनमें इंसान के बहुत सारे फायदे छुपे हुए नजर आते हैं। आदमी कोशिश करता है कि इस दुनिया में अच्छा खाए। लिबास एक अल्लाह की नेमत है, इंसान अच्छे लिबास में अच्छा लगता है, इंसान की जेबो जीनत का जरिया है, सतर पोशी भी होती है, इंसान को खूबसूरत भी बनाता है यह लिबास, और इंसान को इसका एहसास है कि अच्छे कपड़ों में वो अच्छा लगता है। तो हम में से हर कोई इस नेमत को हासिल करने की कोशिश करता है, बेहतरीन से बेहतरीन लिबास जो उसके लिए मुमकिन हो पहनने की कोशिश करता है। ऐसे ही दुनिया की एक एक नेमत के सिलसिले में इंसान की यह तबीयत है, यह मिजाज है कि जिस नेमत का फायदा उसे समझ में आता है, जिस नेमत का मजा या जिस नेमत में लुत्फ, जिस नेमत के फायदे उसे नजर आते हैं, उन नेमतों को इंसान अपनाने की कोशिश करता है, इसलिए कि उसे पता है कि इसके अंदर उसके बड़े फायदे छुपे हुए हैं। भाइयों, नेमतों की इस दुनिया में हमें और आपको अल्लाह ताला की तरफ से सबसे बड़ी जो नेमत मिलती है वो नेमत है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ईमान की तौफीक का नसीब होना। ईमान की ये जो दौलत मुझको और आपको अल्लाह ताला ने अता फरमाई है, ये इस दुनिया की सबसे बड़ी नेमत है, सबसे बड़ी दौलत है जो किसी भी इंसान को, किसी भी मुसलमान को इस दुनिया के अंदर मिल सकती। ये हमारी दुनिया की सारी नेमतों से बड़ी नेमत है, ये दुनिया की सारी दौलतों से बड़ी दौलत है, और दुनिया की बड़ी से बड़ी कामयाबी से बड़ी कामयाबी है। दुनिया के अंदर इंसान जो कुछ कमाता है उनमें सबसे बड़ी कमाई है अगर बंदा ईमान वाला हो जाए। लेकिन भाइयों, सवाल यह है कि ईमान इतनी बड़ी नेमत है, दुनिया की हर नेमत के हासिल करने के लिए, उसके बरतने के लिए, उसके इस्तेमाल करने के लिए हम और आप कोशिश करते हैं, तगोदाव करते हैं, मेहनत करते हैं, जोर लगाते हैं, सुबह निकल जाते हैं, शाम तक लौटते हैं, कभी हफ्तों घरों से गायब रहते हैं, पता नहीं दुनिया की सारी नेमतों के लिए हम और आप कोशिश करते हैं, लेकिन ईमान और ईमान के आला दर्जात के हुसूल के लिए हमारी और आपकी जिंदगी में वो कोशिश, वो मेहनत नजर नहीं आती। क्या सच्चाई नहीं है कि दुनिया की बहुत सारी नेमतों के पीछे दौड़ने वाले हम और आप ईमान और ईमान की मुख्तलिफ बातों के हुसूल के लिए वो मेहनत नहीं करते, वो कोशिश नहीं करते, या फिर हम और आप उसके पीछे उतनी दौड़ नहीं लगाते जितनी दुनिया की दूसरी नेमतों के पीछे दौड़ लगाते हैं? और उसकी वजह क्या है भाइयों? इसके असबाब कई एक हैं, जिनमें से एक बहुत बड़ी वजह यह है कि ईमान हमने कबूल जरूर किया, इस्लाम को हमने अपनाया जरूर है, दीनदार अल्लाह के फजल व करम से हम हैं कि किसी ना किसी दर्जे में दीन का लिहाज हमारी जिंदगी में है, लेकिन इस दीन को उस दर्जे तक लेकर जाना जहां इस दीन का फायदा हमें दुनिया में नजर आए, इस दीन को उस मुकाम तक लेकर जाना जहां इस ईमान की लज्जत हमें मिले, इस ईमान की मिठास हमें महसूस हो, इस ईमान में हम और आपको मजा मिले, इस ईमान में हम और आपको सुकून मिले, इस ईमान में हम और आपको इत्मीनान नसीब हो, इस ईमान की एक एक बात के फायदे किसी और के बताने के बजाय हमारे और आपके तजर्बे में हो, हम ईमान की इन बातों को आजमा कर अपनी जिंदगी में तजर्बा करके इनके फवाइद से आशना हो, इनके फवाइद से वाकिफ हो, इस दर्जे का ईमान हम और आपको नसीब नहीं हो पा रहा है, जिसका यह नतीजा है कि आज ईमानदार होने के लिए, ईमान वाला होने के लिए हम और आपको मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, और कई मर्तबा हम हार जाते हैं, नेमतें हमें अपनी तरफ खींच कर ले जाती हैं
और ईमान के मामले में हमें अपने आप को खींच कर ईमान की तरफ लाना पड़ता है। नेमतों के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, नफ्स खुद खींच के ले जाता है। ईमान की बात अगर आए तो हमें अपने नफ्स के साथ लड़ना पड़ता है, कोशिश करनी पड़ती है, दुनिया के साथ लड़ना पड़ता है और दुनिया के बहुत सारे मामलात से उलझ कर ही हम और आप उस मुकाम तक पहुंचते हैं। वजह क्या है? अगर हम और आप देख सकें, समझ सकें तो उसकी बुनियादी वजह भाइयों यही है कि ईमान हमारे और आपके दिल में है, हम यकीन रखते हैं, हम मुसलमान हैं, ईमान वाले, लेकिन हमारा और आपका ईमान अभी उस मुकाम तक नहीं पहुंचा जहां हम और आप ईमान की लज्जत से आशना हो, जहां हम और आपको ईमान में लुत्फ आए, जहां ईमान में हम और आपको सुकून महसूस हो, दीन की हर बात पर अमल करते हुए हमें खुशी मयसर आए, दीन की हर बात को अपनाते हुए सुकून और इत्मीनान हो, और वो खुशी, वो सुकून, वो इत्मीनान, वो लज्जत, वो मजा इस कदर ज्यादा हो कि हम और आप उस लज्जत की खातिर अपने आप को ईमानदार बनाने की कोशिश करें, उस मजे को महसूस करने के लिए हम और आप अपने आप को ईमान वाला बना पाए, ऐसे ईमान की आज हम और आपको बहुत ज्यादा जरूरत है। भाइयों, अगर हम ऐसा ईमान अपने अंदर पैदा करना चाहते हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है कि हम और आप कैसे ये ईमान का दर्जा अपने अंदर पैदा कर सकते हैं। अगर हम ईमान के उस मुकाम तक पहुंचना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जिसके नतीजे में हम और आपको ईमान की मिठास मिले, ईमान का मजा मिले, ईमान का लुत्फ आए, ईमान में सुकून महसूस हो, हम और आपको अल्लाह ताला की बंदगी ही में अपना कमाल नजर आए, हम और आपको अल्लाह ताला ही से ताल्लुक जोड़े रखने में हर किस्म का आयश आराम मिले। ऐसा ईमान हम अपने अंदर कैसा पैदा कर सकते हैं? नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने इसकी वजाहत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलासुन मन कुन्ना फीही वजद बिहिन हलावतल ईमान। अल्लाह के नबी ने फरमाया, तीन बातें ऐसी, तीन चीजें ऐसी हैं कि जिस आदमी के अंदर यह पैदा हो जाए, या दूसरे अल्फाज में जो आदमी अपने अंदर पैदा कर ले, जिस आदमी के अंदर ये तीन बातें आ जाएं, वजद बिहिन हलावतल ईमान, इनके आने के साथ ही बंदे को ईमान की मिठास महसूस होने लगेगी, ईमान की हर बात मीठी मीठी लगने लगेगी, ईमान की कोई बात मुश्किल नहीं लगेगी, ईमान की कोई बात जहर नहीं लगेगी, ईमान की कोई बात मशक्कत नहीं लगेगी, आदमी को ईमान की हर बात में मजा आने लगेगा। सलासुन, तीन बातें ऐसी हैं कि जो आदमी इन तीन बातों को अपनी जिंदगी में पैदा कर लेगा, वजद बिहिन हलावतल ईमान, ईमान की लज्जत और मिठास उसे अपने अंदर पैदा कर मिल जाएगी। वो तीन बातें क्या हैं? नबी अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अन यकून अल्लाहु व रसूलुहु अहब्ब इलैहि मिम्मा सिवाहुमा। बंदे को चाहिए सबसे पहले मरहले में इसकी कोशिश करे कि अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से सबसे बढ़कर मोहब्बत करने की कोशिश करें, अपनी तरफ से कोशिश करें, हम अपनी हर चीज से बढ़कर अल्लाह से मोहब्बत करने वाले बने, हर चीज से बढ़कर नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले बने। जिस वक्त अल्लाह ताला से मोहब्बत हो जाएगी, अल्लाह ताला से वाकई मानों में मोहब्बत हो जाएगी, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी ही में मजा आएगा, उसके अलावा कहीं और मजा नहीं आएगा, वहीं सुकून मिलेगा, उसके अलावा कहीं सुकून मुझको और आपको नहीं मिलेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तो मामला था। नबी अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से सबसे बढ़कर मोहब्बत की थी, उसका नतीजा क्या था? सुन नबी दाऊद की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम के बारे में सहाबी कहते हैं कि जब नमाज का वक्त होता, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते कि अकीमिस सलात अरिहना बिहा या बिलाल। ए बिलाल, नमाज के लिए अजान कहो, नमाज के लिए इकामत कहो, अरिहना बिहा, और इस इकामत के जरिए हमें राहत दो, हमें सुकून दो, हमें इत्मीनान दो। यानी नमाज के अंदर हमें सुकून मिलेगा अगर हम और आप वाकई मानों में अल्लाह ताला से उस दर्जे की मोहब्बत करने लग जाएं। पहला मामला यह है कि हमें अल्लाह से मोहब्बत के मामले पर मेहनत करनी पड़ेगी। भाइयों, दुनिया की हर चीज के फायदे नजर आते हैं, हम उसके मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं। माल की मोहब्बत है हमारे पास, अपनी जायदाद की मोहब्बत है, औलाद की मोहब्बत है, बीवी शौहर की मोहब्बत है, वालिदैन की मोहब्बत है, दुनिया की बेशुमार चीजों की मोहब्बत है। वजह क्या है? उनके फवाइद नजर आते हैं, उनको हमारी जिंदगी में उनकी हमें जरूरत कितनी हमें समझ में आता है, और हमारी सुबह शाम उनके साथ गुजरती है।
इसीलिए दुनिया और दुनिया की हर चीज से हमें मोहब्बत हो जाती है। इस्लाम आपको यह भी बताता है कि देखो अल्लाह तबारक व तआला से अगर ताल्लुक जोड़ोगे तो फिर इस दुनिया की सारी मोहब्बतों में पाया जाने वाला खोट, इनमें पाया जाने वाला खलल तुम्हें नजर आएगा, और अल्लाह ताला की मोहब्बत में जो खुलूस है वह खुलूस तुम्हें नजर आएगा। और जिस दिन अल्लाह से मोहब्बत हो जाएगी, अल्लाह तबारक व तआला की यह मोहब्बत तुम्हें दीन की हर बात में लुत्फ अंदोज होने का तरीका सिखला देगी, दीन की हर बात में मजा आएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर मोहब्बत करोगे तो फिर नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पर चलने ही में तुम्हें मोहब्बत का एहसास हो जाएगा। तुम्हें लगेगा कि अगर नबी से मोहब्बत है, हर वो बात जो नबी ने सिखलाई बतलाई उसको अपनाने में तुम्हें मजा आएगा। यह पहली बुनियाद अल्लाह के नबी ने सिखाई, कहा अल्लाह और उसके रसूल से सबसे बढ़कर मोहब्बत करो। और दूसरे नंबर पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वअन युहिब्बल मरअ ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दीन का अगर मजा लेना है, दीन का अगर वाकई मानों में लुत्फ लेना है, तो आपको एक काम यह भी करना पड़ेगा कि आप और मैं लोगों से सिर्फ अल्लाह की खातिर मोहब्बत करना सीखें, अल्लाह के बंदों से मोहब्बत अल्लाह की खातिर मोहब्बत करना सीखें। ये सब अल्लाह के बंदे हैं, ये सब के सब मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं, और इनमें से जो जिस कदर ज्यादा अच्छे ईमान वाला है, जिस कदर ज्यादा दीन का पाबंद है, जिस कदर ज्यादा अल्लाह से करीब है, उसी कदर उससे मोहब्बत करना सीखें। ये जो मोहब्बत है, ये जिस दिन हमारी और आपकी जिंदगी में आएगी, उस दिन ईमान की हर बात में मजा आने लगेगा। भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी अल्लाह ने ऐसी बनाई है कि हम और आप इंसानों के दरमियान रहते हैं, और इंसानों से कटकर हमारी और आपकी जिंदगी नहीं चल सकती। इस जिंदगी को खूबसूरत अगर बनाना है, इस जिंदगी में हम और आपको वाकई मानों में लज्जत का एहसास करना है, तो फिर हम और आपको इन बंदों से अल्लाह की खातिर मोहब्बत करना सीखना होगा। और जिस दिन हम ये सीख लेंगे, उस दिन के बाद हमारी और आपकी जिंदगी में ईमान की मिठास खुद ब खुद आएगी, ईमान का मजा हमारे और आपके अंदर आएगा। और तीसरी बात अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई वअन यकरह अन यऊद फिल कुफ्र कमा यकरह अन युक्दफ फिल नार। फिर कुफर से आदमी को तीसरी बात जिससे ईमान की लज्जत मिलेगी कि कुफर की तबाहकारी पहचान लो कि कुफर क्या है। कुफर इतनी बड़ी गलती है कि इतना बड़ा गुनाह है, पहचान लो, और उस कुफर से इस कदर ज्यादा नफरत अपने दिल के अंदर रखो कि तुम्हें आग में फेंक दिया जाना पसंद हो लेकिन कुफर की कोई बात तुम्हें पसंद ना आए। कुफर की हर बात, यही नहीं कि आप काफिर हो जाए, कुफर की हर बात से ऐसी आपको नफरत हो, आप इस्लाम से फिरकर कुफर के किसी रास्ते पर किसी मामले को अपनाएं, यह बात आपके नजदीक इस कदर ज्यादा नापसंदीदा हो जाए कि आप आग में फेंक दिए जाना पसंद करें लेकिन आप इस वापस लौटने वाले सफर को पसंद ना करें। ईमान के बाद कुफर की किसी बात को पसंद करने वाले ना बने। ये तीन बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई। हाजिरीन गिरामी, आज के जुमा में जो पहली बात मुझे आपको याद दिलानी है वो यही है कि देखें, दुनिया की हर नेमत की हमारी जिंदगी में बड़ी कदर है। वजह यह है कि हम उस नेमत के फायदे को जानते हैं, उसके समरा को जानते हैं, उसके मजे को जानते हैं, उससे मिलने वाले दुनियावी फवाइद को हम जानते हैं। ईमान भी बहुत बड़ी नेमत है। हम और आपको ईमान के फवाइद को पहचान कर ईमान को उस दर्जे में लाने की कोशिश करनी चाहिए जहां ईमान की हर बात में हमें मजा आए, इसका कोई फर्ज हमें मजबूरी ना लगे, इस्लाम का कोई हुक्म हमें पाबंदी ना लगे, इस्लाम की किसी तालीम पर अमल करते हुए हमें मशक्कत नहीं खुशी का एहसास हो, इस्लाम की हर तालीम के बारे में हमारे दिल के अंदर इस्तकबाल का जज्बा हो, खुशी खुशी लेने की कैफियत हो, इसके बारे में किसी किस्म के नाराजगी का जज्बा ना हो, इसकी फिक्र हम और आपको करनी चाहिए। और जिस दिन हम और आप वाकई मानों में ईमान के इस मुकाम को पालेंगे, उस दिन हम और आप खुद बखुद दीनदार भी हो जाएंगे, अल्लाह के बंदे भी हो जाएंगे, नबी के सच्चे उम्मती भी हो जाएंगे, सच्चे मुसलमान भी हो जाएंगे, और अल्लाह के फजल व करम से इस दुनिया के हर खैर अल्लाह ताला हमारे मुकद्दर में लिखेगा और आखिरत की कामयाबी भी हमारे और आपके नसीब में आएगी। शर्त यह है कि दुनिया की हर नेमत के फवाइद को जानकर जिस तरह
इन नेमतों के पीछे दौड़ते हैं, बिल्कुल इसी तरह अपने ईमान की लज्जत को पहचान कर अपने ईमान की लज्जत के हुसूल के लिए हम और आपको कोशिश करनी चाहिए। हाजिरीन गिरामी, ये पहली बात है जो मुझे आज बतौर याद दिहानी के आप हजरात और ख्वातीन के सामने जिक्र करनी थी। दूसरी बात जो इसी हवाले से आपके सामने रखनी है वो ये, मैंने आपके सामने इससे पहले भी खुतबे जुमा के अंदर इस्लामी उखुवत और भाईचारे के हवाले से कुछ बातें रखी थी कि अपने भाई को मुसलमान भाई की नजर से देखने का सलीका हमें आना चाहिए। आज वाली जो हदीस मैंने आपके सामने अभी पढ़ी, इस हदीस का एक अहम सबक यह है कि इस्लाम हम और आपको यह सिखाता है कि बंदों से इसलिए मोहब्बत करो कि वो अल्लाह के बंदे हैं, बंदों से ताल्लुक इसलिए रखो कि वो अल्लाह के बंदे हैं, बंदों से नजदीकी इसलिए बढ़ाओ कि वो अल्लाह के बंदे हैं। तुम बंदे हो, बंदगी तुम्हारी जिंदगी का मकसद है, तो अल्लाह के बंदों से उनकी बंदगी की वजह से मोहब्बत करने का सलीका और तरीका सीखो कि यहीं से तुम पर असल में खैर के दरवाजे खुलेंगे। मेरे भाइयों, आज जो बात मैं दूसरी याद दहानी के तौर पर आपके सामने रखना चाहता हूं वो ये कि आज मेरी और आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में, हमारे मामूलाते जिंदगी में, हमारे मुआमलात में, हमारी सुबह शाम में, हमारे बाजार में, हमारी तिजारत में, हमारे कारोबार में, हमारे लेन देन में, हमारे मिलने मिलाने में, हमारे ताल्लुकात में ईमान के मुआमलात घटते जा रहे हैं, घटते जा रहे हैं, हत्ता के हमारे मुआमलात मुसलमानों के मुआमलात तो दूर की बात है, एक अच्छे इंसान के मुआमलात नजर नहीं आते हैं। उसकी वजह क्या है भाइयों? उसकी वजह असल में यही है कि हमने अपने सामने वाले भाई को भाई की नजर से देखना छोड़ दिया है। हम एक दूसरे के भाई हैं, उनकी मुश्किल हमारी मुश्किल है, उसकी परेशानी हमारी परेशानी है। मिजाज यह होना चाहिए कि मैं सामने वाले के लिए मसला नहीं बनूंगा, सामने वाले के लिए परेशानी नहीं बनूंगा, मैं सामने वाले के लिए मुआविन और मददगार बनूंगा। आज हम और आप जिस माहौल में जीते हैं उसमें आपको पता है हमारे मुआमलात इतने अच्छे नहीं हैं, हम अपने भाइयों के साथ सुलूक उतना अच्छा नहीं करते कि जिस सुलूक के बदले में वो हमसे मोहब्बत करने वाला हो जाए। अफसोस की बात ये है, अफसोस की बात ये है कि जो लोग नबी अलैहिस्सलाम से मुआमलात करते थे वो दीन की बुनियाद पर नबी से नाराज थे, लेकिन नबी से मुआमला करने के बाद उनके मुआमले की सफाई देखकर नबी से मोहब्बत करने पे मजबूर हो जाते थे। दीन की बुनियाद पे नाराज थे, वो जानते थे कि आप तौहीद की बात करते हैं और उन अपने अपने दीन और बुत परस्त हैं, लेकिन आपसे मुआमला करने के बाद आपके मुआमले की सफाई देखकर वो आपसे मोहब्बत करने पर मजबूर थे। और आज ये हमारी सच्चाई है, हम सब मुसलमान हैं, हम दीन के मामले में एक दूसरे के हैं, लेकिन हमारी ये सच्चाई है हम एक दूसरे से मामला करने के बाद फिर हमारी मोहब्बत बाकी नहीं रह जाती है। ये हमारे और आपके मामलात की सच्चाई है। आप और मैं जानते हैं इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम सबसे पहले कहां से आया कैसे आया, इस मुल्क के अंदर इस्लाम कहां से आया कैसे आया। सबसे पहले इस्लाम इस मुल्क के अंदर मालाबार यानी केरला के साहिल पर जो ताजिर आते थे उनके जरिए इस्लाम आया। उनका मामला क्या था? जब तक इस्लाम कबूल नहीं किया था उससे पहले भी अरब ताजिर हिंदुस्तान आते थे और यहां से जो मसाला जात होता है यानी गरम मसाला जिसे हम कहते हैं, ये चीजें ले जाकर अरब के बाजारों में तिजारत किया करते थे। इस्लाम कबूल करने से पहले उनके मामलात में झूठ था, धोखा था, एक दूसरे के ताल्लुक से खैरकाही का जज्बा नहीं था। इस्लाम कबूल करने के साथ वो इतने अच्छे हुए कि मुसलमान तो मुसलमान, इस मुल्क के गैर मुस्लिमों के साथ उन्होंने इतना अच्छा सुलूक किया कि गैर मुस्लिमों ने यहां के पूछा कि आखिर क्या तब्दीली है, आदमी वही है, तिजारत वही है, लेकिन पहली तिजारत और अब की तिजारत में काफी फर्क नजर आता है, ये तब्दीली कहां से आई। उन्होंने ये बात बताई कि मसला ये है कि एक नबी ने आकर हमारे अखलाक ऐसे सुधारे कि हम अपने तो अपने हैं, परायों के साथ भी हम कुछ गलत नहीं कर सकते। इसी बात ने इस्लाम को इस मुल्क के अंदर दाखिल किया था। और आज मेरे भाइयों, मुझे आज आपको यही सबक याद दिलाना है, आज इस मुल्क के अंदर हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। सबसे पहले हमें एक अच्छा मुआमला करने वाला मुसलमान बनने की जरूरत है। आज जिस दिन हम अपने मुआमलात को सुधार लेंगे और जिस दिन हमारे और आपके ताल्लुकात वाकई मानों में इस्लामी तालीमात के आईनादार हो जाएंगे, उस दिन दीन हमें मजा देने लगेगा, हर भाई हमारे लिए नेमत लगेगा, हमारा हर भाई हमारे लिए नेमत लगेगा, रहमत लगेगा। क्या यह सूरत हाल नहीं है
कि बसा औकात आज हम में से बाज लोग नजर आते हैं तो बाज लोग रास्ता काट जाते हैं, सामना नहीं करना चाहते हैं। क्यों? या तो वो पूछ लेगा, मांग लेगा, देना पड़ेगा, या मैंने लिया हुआ है, देना के अभी इरादा नहीं, इसलिए मैं नजर बचा के निकलना चाहता हूं। ये तो इस्लाम ने नहीं सिखाया हमें, हमारे मामला तो ऐसे इस्लाम ने नहीं सिखाया। इस्लाम आपको सिखाता है कि बंदों से ताल्लुक बंदगी की बुनियाद पे जोड़ो, और जिस दिन अल्लाह के बंदों को बंदा समझोगे, अपना भाई समझोगे, उस दिन तुम्हारे मामलात खुद ब खुद बदल जाएंगे, तुम्हारे मामलात खुद ब खुद बदल जाएंगे। तुम्हें अपने अंदर मामलात को बदलने से पहले अपने आप को बदलने की जरूरत है। हम कोशिश करते हैं कि हमारे मामलात सही होने चाहिए, लेकिन अंदर से अगर वो खैर काही का जज्बा ना हो, हमारे मामलात कैसे सुधर सकते हैं। भाइयों, आइए मैं आपके सामने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ अहादीस की रोशनी में, एक दो हदीसों की रोशनी में कुछ बुनियादी बातें बतौर याद दहानी के रखना चाहता हूं। भाइयों, इस्लाम हम और आपको सिखाता है कि ताल्लुकात के असल हमेशा, चाहे किसी से आपका लेन देन रहे ना रहे, किसी से आपका मामला रहे ना रहे, रिश्तेदारी रहे ना रहे, खूनी रिश्ता रहे ना रहे, दुनिया के किसी भी हवाले से हमारे ताल्लुकात रहे ना रहे, ईमान वाला होने की हैसियत से उससे मोहब्बत करना सीखना पड़ेगा हमको। जिस दिन हम और आप वाकई मानों में ईमान वालों से ईमान की वजह से मोहब्बत करना सीखेंगे, अल्लाह ताला हमें बदल देगा, हमें अल्लाह ताला बदल देगा। सुभान अल्लाह। भाइयों, इस अमल की फजीलत का अंदाजा लगाओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से एक हदीस मरवी, इमाम मुस्लिम ने अपने सही के अंदर और इमाम बुखारी ने अलअदबुल मुफरद के अंदर यह वाकया नकल किया। दो अलग अलग रिवायतों में यह बात आई कि एक आदमी पिछली उम्मतों में से अपनी बस्ती से निकला, एक दूसरे करिए की तरफ जा रहा था, अपनी बस्ती से करीब किसी और करिए को जा रहा है। जब उस करिए की तरफ जा रहा था तो अल्लाह तबारक व तआला ने एक फरिश्ते को रास्ते में भेजा। वो फरिश्ता उसके सामने आया और बज़ाहिर लगता, हदीस के अल्फाज से ऐसा लगता है, आम इंसान की शक्ल में फरिश्ता उससे रास्ते में मिला। पूछा, कहां जा रहे हो? कहा, फला करिए जा रहा हूं। कहा, किस लिए जा रहे हो? फला आदमी से मुलाकात के लिए जा रहा हूं। कहा, अलक नेमतुन तरुबुहा, कभी उसने तुम पर कोई एहसान किया है जिसका एहसान चुकाने जा रहे हो? कोई जरूरत है उसे पूरी करने जा रहे हो? जाने का मकसद क्या है? इस बंदे ने कहा कि सिवाय इसके कोई मकसद नहीं कि मेरा दीनी भाई है, सिवाय इसके कोई मकसद नहीं कि मेरा भाई है, मैं अपने भाई से बस मुलाकात के लिए जा रहा हूं, न उसका मुझ पर कोई एहसान है, न मेरा कोई तकाजा है, बस जा रहा हूं मोहब्बत के तकाजे को पूरा करने के लिए। मेरे भाइयों, आज हम में से किसकी जिंदगी में यह दर्जा है कि हम अपने भाई से भाई की हैसियत से मिलते हैं, हम अपने भाई से भाई की हैसियत से मिलते हैं, अपना भाई समझकर मिलते हैं और उसी मोहब्बत से मिलते हैं कि तुम ईमान वाले हो, तुमसे मोहब्बत करना मेरा फरीजा, तुमसे मोहब्बत करना मेरे दीन का तकाजा। इस जज्बे से मिलने वाले हम में से कितने हैं? अफसोस के साथ यह कहना पड़ता है कि यह जज्बा कहीं है भी तो इससे ज्यादा दुनियावी जज्बात उस पर गालिब हैं। वो जहर जो हमने आपस में भरा है, एक दूसरे के लिए जो हमने पाल के रखा है, वो इस जज्बे पर गालिब है। हम मोहब्बत से मिलना चाहते हैं, शैतान वसवसा डालता है, ये फलां है जिसने ये कहा था, ये किया था, मिलोगे फलां नुकसान हो जाएगा, ऐसा होगा, फलां होगा। शैतान पता नहीं हमारे और आपके दिलो दिमाग के साथ कितना खेलता है। ये मोहब्बत का जज्बा, ईमान का जज्बा, ईमान का ताल्लुक फिर पीछे रह जाता है। सुनो, अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं? जब उस फरिश्ते ने ये सारी बातें पूछ ली, कहा अल्लाह की खातिर, यानी सिर्फ अपने भाई से मुलाकात की खातिर जा रहा हूं, उस फरिश्ते की ज़बानी अल्लाह तबारक व तआला ने उसे सुनाया, कहा कि इन्नल्लाह अहब्बक कमा अहबबतहु, जैसे तुमने अपने भाई से मोहब्बत की, इसके बदले अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत करता है। तुम अपने भाई से भाई की हैसियत से मोहब्बत करने गए हो ना, अल्लाह ताला इसके बदले में तुमसे मोहब्बत करता है। और दूसरी रिवायत में ये अल्फाज भी आए कि फरिश्ते ने कहा तिबता, आसमान से अल्लाह ताला का ये पैगाम पहुंचाया, तिबता वताब ममशाक वतबवअत मिन अलजन्नति मंजिला, तुम बहुत अच्छे हो और तुम्हारा ये चलकर जाना भी बड़ा खूब चलकर जाना है। और ये भी खुशखबरी सुन लो कि इस नेकी के बदले में अल्लाह ताला ने जन्नत में तुम्हारा ठिकाना लिख दिया है। मेरे भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी एक मुहासबा चाहती, एक जायजा चाहती। हम खुद से सवाल करें, खुद का हिसाबो किताब लें। हमने सब के खातिर मामलात को बनाया या बिगाड़ा? हमने सब चीजों की खातिर मामलात को संवारा या सुधारा, या उनमें किसी किस्म की कमी बेशी लाई? क्या कभी अल्लाह की खातिर मामलात पर हमने गौर किया? अपने ताल्लुकात अल्लाह की खातिर होने चाहिए,
बंदों से अल्लाह के बंदे होने की हैसियत से मोहब्बत करनी चाहिए, यह चीज हमने अपने अंदर पैदा की कि नहीं की। भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखलाते हैं, अगर वाकई मानों में हम बंदों से अल्लाह के बंदे की हैसियत से मोहब्बत करने वाले हैं तो हमें बहुत सारी चीजों से परहेज करना पड़ेगा। एक ही रिवायत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बातें बयान की, सुने, सही मुस्लिम की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया ला तहासदू, आपस में एक दूसरे से हसद मत करो। हसद क्या है? किसी भी आदमी के पास कोई भी अच्छाई देखकर हमें जलन ना हो, तकलीफ ना हो, परेशानी ना हो, बेचैनी ना हो। अगर ऐसा कुछ होता है तो उसके साथ कुछ करने के बजाय अपने आप के साथ करो कि अपना इलाज करने की जरूरत है। मैं किसी भी इंसान के अंदर कोई भी खैर देखता हूं, दौलत देखता हूं, नाम देखता हूं, अच्छी सेहत देखता हूं, अल्लाह ताला ने उसके अंदर कुछ खूबियां रखी, कोई भी चीज देखता हूं, लोगों में उसकी मोहब्बत है वगैरह वगैरह, दुनिया की नेमतें तो बहुत सारी, कोई भी नेमत अपने भाई के अंदर देखता हूं, मुझे तकलीफ का एहसास नहीं होनी चाहिए, नहीं होना चाहिए। मैं आगे बढ़कर इस पे कुछ करूं ये बात की बात है, महसूस भी नहीं होना चाहिए कि इस आदमी के पास फलां चीज है, हमारे और आपके अंदर ये एहसास नहीं पैदा होना। अगर हुआ, इलाज अपना करना चाहिए सबसे पहले। हसद मत करो, कभी किसी से हसद मत करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला तहासदू वला तबाग़दू, अल्लाह के नबी ने फरमाया एक दूसरे के खिलाफ दिलों में दुश्मनी मत पालो। इस्लामी शरीयत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में जो अल्फाज आते हैं ना, उन अल्फाज के अंदर बड़ा माना होता है। इस हदीस के लफ्ज का मतलब क्या है आपको पता है? नाराजगी होना फितरी है इंसान की तबीयत में, मामलात में एक दूसरे के खिलाफ वर्जी होना, एक दूसरे को नाराज करने वाली बातें आना, यह इंसानी मिजाज का तकाजा दुनिया में होगा ही। ऐसा हो ही नहीं सकता कि सब आपको राजी ही करें। दुनिया में 10 नाराजगी करने वाले होंगे, 10 नाराज करने वाले भी होंगे। इस्लाम कहता है नाराज करने वालों का होना यह मसला नहीं है, लेकिन उस नाराजगी को अपने दिल में पालते रहना यह इस्लाम की नजर में अच्छा नहीं। ला तबागदू, दुश्मनियों को आपस में अपने दिलों में ना पालो। वला तबागदू, और आगे फरमाया वला तनाजशू, तिजारत और लेन देन में सामने वाले के नुकसान करने की नीयत से कीमतें बढ़ाने घटाने वाली हरकत ना करो। पुराने जमाने में होता था कि लोग हराज पुकारते, जिसको हराज पुकारना हमारी जबान में कहते हैं, बोली लगाना कहते हैं। ये जो बोली लगाने का मसला, जिसे हम हराज पुकारना कहते हैं, एक आदमी आता अपनी चीज बेचना चाह रहा है, जिसको गरज होगी वो बोली लगाएगा, ज्यादा कीमत जो देगा लेकर जाएगा। लेकिन पुराने जमाने में एक तरीका यह था, या तो बेचने वाला खुद इत्तेफाक कर लेता, या इत्तेफाक उसके ना साथ ना भी हो, तीसरे आदमी को पता होता कि यह दूसरे आदमी को जरूरत है, तो महज कीमत बढ़ाकर उसका नुकसान करने के लिए बड़बड़ के बोली लगाता। उसे चीज की जरूरत नहीं है, लेकिन वो चाहता यह है कि यह आदमी, इसकी जरूरत है, यह हर हाल में खरीदेगा, कीमत कामका बढ़ाता, ताकि इस तरह वो तो अपनी जरूरत के तहत लेने पे मजबूर होगा, लेकिन लेते लेते उसका नुकसान हो जाए, इस मकसद से कीमत बढ़ाता था। यह आदमी इत्तेफाक कर लेता कि इस तरह खामखा तुम बोली लगाओ, तुम्हारे बोली लगाने से लोगों को लगेगा कि बड़ी कीमती चीज है, लोग ज्यादा कीमत पे खरीद लेंगे तो मेरा भला होगा। इस्लाम ने कहा ला तनाजशू, तिजारत में नुकसान की नीयत से कीमत बढ़ाने के मामला न किया करो। अल्लाह के नबी ने फरमाया वला तदाबरू, एक दूसरे को देखकर रुख फेरने वाले काम मत करो। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी के अल्फाज, नबी के कलिमा जवामिउल कलीम है। नबी ने फरमाया ला तदाबरू, एक दूसरे को अपनी पीठ ना दिखाओ। क्या मतलब? खुशी में तो हर आदमी लपक के मिलता है, नाराजगी में आदमी चेहरा जरूर फिराता है, और इख्तियार चले तो पीठ फेर लेता है, और इख्तियार चले तो यहां तक कोशिश करता है, जहां तुम वहां मैं नहीं, या जहां मैं वहां तुम नहीं वाला मामला लेके चलता है। इस्लाम ने कहा यह भी नहीं करना पड़ेगा तुमको। वजह क्या है पता है आपको? देखिए, इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान को बड़ा अजीब और अजीब और गरीब मखलूक बनाया है। इस इंसान के अंदर यह मिजाज है, कट्टर से कट्टर दुश्मन भी है, आमना सामना होते रहेगा, आपकी दुश्मनियां दफन होती रहेंगी। ये अल्लाह ताला की तरफ से बड़ी हिकमत है। इंसान को अल्लाह ताला ने इंसान बनाया, मानूस होना इसकी फितरत है। कट्टर से कट्टर दुश्मन भी आपका है, आमना सामना रहेगा, मेलजोल रहेगा, आपकी दुश्मनियां खत्म होती रहेंगी, घटती रहेंगी, और ज्यादा दिन नहीं लगेंगे, कोई ना कोई चीज सबब बनकर आप आपस में इसलाह कर लेंगे। लेकिन अगर मिलेंगे ही नहीं, रुख फेर के जाया करेंगे, छोटी बात सालह साल की नाराजगी का सबब बनी रहेगी, छोटी छोटी बातें सालह साल तक ताल्लुकात को खत्म करने वाली बनेंगी। इसलिए इस्लाम ने कहा नाराजगी है कोई बात नहीं, लेकिन मिलते रहा करो।
तकलीफ हुई है कोई बात नहीं, सामना किया करो, पीठ फेर कर ना जाया करो, मुंह फेर कर पलट कर जाने वाला मिजाज पैदा ना करो। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वला तदाबरू वकूनू इबादल्लाह इख्वाना। अल्लाह के नबी ने फरमाया देखो तुम सब के सब अल्लाह के बंदे बनकर रहो, आपस में भाई भाई बनकर रहो। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी की हदीस के इन अल्फाज पे आप अगर गौर करें ना तो इसमें पैगाम ये मिलता है जिस तरह अपने आप को अल्लाह का बंदा बनाने की कोशिश करते हो वैसे ही अपने आप को मुसलमान का भाई भी बनाने की कोशिश करो। अल्लाह का बंदा बनने की कोशिश करते हो, वक्त निकाल के मस्जिद आते हो, जाते हो, इबादत करते हो, अपनी इस्तेआत भर जोर लगाते हो ना अल्लाह की बंदगी करना। अल्लाह के नबी के इन हदीस के अल्फाज का मतलब है तुम सब अल्लाह के बंदे बनकर रहो, भाई भाई बनकर रहो। तुम्हें बंदगी करने के लिए जैसी मेहनत करनी है भाई भाई बनकर रहने के लिए भी मेहनत करनी पड़ेगी। क्यों कहा अल मुस्लिम व अखुल मुस्लिम, इसलिए कि मुसलमान मुसलमान का भाई है। ला यज़लिमु, कभी मुसलमान मुसलमान के साथ जुल्म नहीं कर सकता, ना इंसाफी नहीं कर सकता, कभी भी कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान के हक तलफी नहीं कर सकता, कभी भी उसके साथ जुल्म नहीं करेगा। वला यखज़ुलु, अगर वो मदद का मोहताज है उसकी मदद से पीछे नहीं रह सकता। किसी भी मसले में कोई मुसलमान परेशान है महज मुसलमान की हैसियत से ला यखज़ुलु उसकी मदद से पीछे नहीं रह सकता। और आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि वला यहकिरु, कोई मुसलमान दूसरे मुसलमान को हकीर भी नहीं समझ सकता। क्यों नहीं समझ सकता भाइयों? हकीर किस बुनियाद पे समझते हैं आप? मैं पढ़ा लिखा हूं आप पढ़े नहीं, मैं दौलतमंद हूं आप दौलत वाले नहीं, मैं ओहदे वाला हूं आप ओहदे वाले नहीं, मेरा एक नाम है आपका नाम नहीं, यही तो आप कहते हैं ना। यानी इंसान किसी दूसरे इंसान को कमतर और हकीर किस बुनियाद पर समझता है? इसी बुनियाद पर ना कि कुछ मेरे पास है जो तुम्हारे पास नहीं। इस्लाम कहता है दुनिया की सारी नेमतों से वो महरूम है सही, लेकिन एक चीज ऐसी है जो तेरे पास भी है उसके पास भी है, और वो ऐसी चीज है कि उसके होते हुए वो हकीर और कमतर नहीं हो सकता, वो ईमान की दौलत है। वो अनपढ़ है, जाहिल है, गंवार है, फकीर है, मिस्कीन है, उसे बात करने का सलीका नहीं। दुनिया के बहुत सारे यकीनन अल्लाह ने यह फर्क रखा है, लेकिन इस सारे फर्क के बावजूद ईमान की दौलत जो अल्लाह ने उसे अता की है तुम्हें भी अता की है, और ये इतनी बड़ी दौलत उसके पास है कि आप उस दौलत के होते हुए मजीद किसी चीज के ना होने की तरफ ना देखें, ईमान वाले की हैसियत से उससे आप बेहतर मामला करें, आप उसे हकीर ना समझें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अत्तक्वा हाहुना, बड़े पते की बात कही। ये सारे मामलात करने के लिए आदमी को जबान से नहीं, दिखावे के लिए नहीं, असल चीज यहां से बदलना पड़ेगा। असल में अपने भाई को अपना भाई यहां से समझना पड़ेगा। तकवे की बुनियाद यहां है, तकवा यहां है। तीन मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सीने की तरफ इशारा किया। आज क्या है, बसा औकात ऐसा होता है सामने मिले तो खूब मुस्कुरा कर मिलता है, सामने मिले तो माशाल्लाह कुर्सी उठा के कुर्सी बिठा के वगैरह वगैरह मिलता है। आदमी अगर मिल जाए खूब तारीफ भी सामने करता है, लेकिन क्या दिल में वही बात है जो आपकी जबान पे, आप जो मामले में इजहार कर रहे हैं अपने भाई के लिए वही आपके दिल में है? अगर ये आपके दिल में भी है तो फिर आप मुत्तकी हैं वाकई मानों में, और आपके दिल में अगर है तो ये चीज खुद ब खुद छलक कर आएगी, बाहर आएगी। और अगर आप सिर्फ सामने दुनिया के दस्तूर निभाने के लिए करते हैं तो आपको समझना चाहिए कि असल तब्दीली यहां लाने की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिहस्ब इमरिइन मिन अश्शर अन यहकिर अखाहुल मुस्लिम। अल्लाह के नबी ने फरमाया आदमी के बुरा होने के लिए इतनी बात काफी है कि अपने मुसलमान भाई को वह हकीर समझे। आप नमाजी हैं, रोजेदार हैं, आप अल्लाह के फजल व करम से खैर के कामों में आगे रहते हैं, हर तरह की नेकियों में आगे बढ़ते हैं, लेकिन आपके अंदर एक खराबी यह है कि आप दूसरे मुसलमान को कमतर और हकीर समझते हैं। नबी ने कहा सारी खूबियों के बाद आपका बुरा होने के लिए एक आदत, यह बुरी आदत आपकी काफी है। आप अपने मुसलमान भाई को इज्जत ना दे सकें, वो इस्लाम वाला है, वो दीन वाला है, इस्लाम और दीन की बुनियाद पर आप उसे इज्जत ना दे सकें तो आपके बुरा होने के लिए यही बात काफी है। और अखीर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ाबिता दे दिया कि देखो कुल्लुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी हरामुन दमुहू व मालुहू व इर्दुहू। याद रखो, हर मुसलमान को यह बात याद रख लेनी चाहिए कि हर दूसरे मुसलमान का खून, उसका माल और उसकी इज्जत आप पर हराम है। आप किसी की जान नहीं ले सकते, आप किसी का माल नहीं ले सकते, आप किसी की इज्जत और आबरू के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते, आप ऐसा कोई काम नहीं कर सकते जिससे किसी की जान पे खतरा आए।
आप ऐसा कोई काम नहीं कर सकते जिससे किसी के माल पर खतरा आए, आप कोई ऐसा काम नहीं कर सकते जिसकी वजह से किसी और की इज्जत और आबरू पर बात आए। आप जरूरी नहीं कि आप खुद कत्ल करें, जरूरी नहीं कि आप माल चोरी करें, जरूरी नहीं कि आपकी तरफ से उसकी इज्जत पर दस्तराजी हो। आपको इसका ख्याल रखना चाहिए कि आपकी तरफ से किसी भी मुसलमान की जान माल उसकी इज्जत और आबरू पे किसी किस्म का खतरा ना आने पाए। भाइयों आप जरा एक मसला सोचकर देखो, एक हदीस की मैंने अल्फाज आपके सामने पढ़कर उनकी वजाहत की, सिर्फ इतनी बातें हम दुरुस्त कर लेंगे हमारे ताल्लुकात में कितनी मिठास आ जाएगी, हमें क्या खुद ब खुद एक दूसरे से मोहब्बत नहीं हो जाएगी। आप यकीन करें सिर्फ इस हदीस में बयान की गई बातों पर अगर हम अमल कर लेंगे ना तो होगा क्या, अल्लाह तबारक व तआला हमारी और आपकी रोजमर्रा की जिंदगी को, हमारे मुआमलात को, हमारे मामूलात को ऐसी ईमान की मिठास से भर देगा कि फिर ईमान की हर बात में मुझको और आपको मजा आने लगेगा। भाइयों आज के इस खुतबे में जो बातें मुझे आपके सामने कहनी थी वो यही थी कि दो बातों का आज मैंने हम तज़किरा किया। एक तो ये जिसका तज़किरा मैंने पिछले खुतबों में भी किया था कि मुसलमान को अपना भाई समझकर ईमान की बुनियाद पर, बंदगी की बुनियाद पर उससे मोहब्बत करने का सलीका सीखें कि यहीं से एक इनकलाबी तब्दीली आएगी, एक बड़ी तब्दीली मेरी और आपकी जिंदगी में आएगी। और दूसरी बात मैंने आपके सामने कही, दुनिया की सबसे बड़ी नेमत ईमान है, लेकिन इस नेमत के लिए हमारे अंदर वो लालच, वो शौक, वो कोशिश क्यों नहीं, इसलिए कि ईमान अभी उस मुकाम पे पहुंचा नहीं, मेरा और आपका ईमान उस दर्जे तक शायद नहीं पहुंचा जहां हमें इस ईमान का मजा वैसे ही आए जैसे दुनिया की दूसरी नेमतों का हमें मजा मिलता है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, तमाम खवातीन को इन बातों को समझकर अपनी जिंदगी में अपनाने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ईमान की हलावत हम और आपको नसीब फरमाए, मुआमलात का सुधार हम और आपको नसीब फरमाए, हम सबको अल्लाह के बंदों से, महज अल्लाह के बंदे होने के एतबार से मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।